भूरे खड़ा हो जा बेटा। ये लो सर। भूरे बेटा एक बात बता, इस दुनिया के अंदर तेरा सबसे ज्यादा अपना कौन है? सर मेरा अपना? क्या तुम्हें देख के नहीं लगता ये मेरी औलाद है? दोस्तों आज मैं आपको टॉप 50 प्लस फनी साउंड इफेक्ट के बारे में बताने वाला हूँ जो कि आप अपने टिकटॉक के कॉमेडी वीडियोस के लिए यूज़ कर सकते हैं। चाहे आप और भी कॉमेडी वीडियोस बनाते हैं अदर प्लेटफॉर्म के लिए तो भी आप उसके अंदर ये यूज़ कर सकते हैं। उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया था, उनमें मैं आपको 35 साउंड इफेक्ट के बारे में बताया था जो कि बहुत ही सैड भी थे, कुछ एक्शन भी थे, कुछ कॉमेडी भी थे, कुछ फनी भी थे। इस तरह से मैंने कुछ साउंड इफेक्ट के बारे में बताया था और आपने बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स दिया, इसलिए मैं ये न्यू वीडियो बना रहा हूँ ताकि आपके लिए और भी बहुत बेहतरीन यहाँ पे फनी वीडियो फनी साउंड इफेक्ट के बारे में बता सकूँ। इस वीडियो में सिर्फ आपको फनी कॉमेडी के लिए आप फनी साउंड इफेक्ट आपको मिलेंगे तो आप अपने कॉमेडी वीडियोस के लिए यूज कर सकते हैं। तो ये टॉप 50 प्लस साउंड इफेक्ट कौन से वो सब कुछ मैं आगे इस वीडियो में बताने, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहना। Wow!